फिर आ गया मैं हकीम मोहम्मद अली हुसैन खान आप लोग के खांसी का बारे में एक दवाई का जानकारी देने के लिए, जिसका खांसी ठीक नहीं होता दवाई खाने के बाद भी। इसका पहले वीडियो में भी आप लोग को जानकारी दिया है खांसी का बारे में। ये नया दवा है। एक नींबू ले लीजिए, ये नींबू बाजार में मिलता है गोल गोल पाती नींबू ले लीजिए। नींबू पूरा रस एक गिलास में निकालिए, उसमें 2-3 चम्मच मक्खी का जो मधु होता है 2-3 चम्मच मधु उसका साथ मिला लीजिए। ऐसे खाइए 2-3 टाइम दिन में। जितना बड़ा खांसी है ना 3 दिन का अंदर आपका ठीक हो जाएगा, 4 दिन का अंदर ठीक हो जाएगा। ज़्यादा दिन खाइएगा तो ज़िंदगी भर के लिए जाएगा। एक गारंटी है। खाइए, नींबू मधु और जूस एक साथ मिला के ज़रूर खांसी चला जाएगा। फिर मिलेंगे अगला वीडियो लेके आप लोग के सामने नया दवाई का जानकारी देने के लिए मिलता है। शांति से रहिए। अल्लाह आप लोग को शांति दे, जावी तो बीमारी से दूर रखे। फिर मिलेंगे अगला वीडियो नया दवाई जानकारी देने के लिए। खुदा हाफिज।